मुजफ्फराबाद से निकलने के बाद श्रीनगर रोड पर हमारी नज़र तरबूज पर पड़ी। छम का ठंडा पानी और तरबूज एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। क्या कहते हैं फिर? अभी तक तो जो है ना वो शुरू हुआ है, अभी तो जाके जो एक्साइटमेंट है वो रहेगी। मैं आया हूँ करीबन 10 साल बाद यहाँ पे। अच्छा। और अभी ये जो जगह हमने देखनी है ये पहले नहीं देखी, मैं ताउबट गया था। सो आई होप कि आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। कश्मीर जैसा खूबसूरत दुनिया में कोई जगह नहीं है। मैं 2 साल में न्यूजीलैंड रह के आया हूँ, मैं अमेरिका गया हूँ, दुनिया के कुछ 7-8 मुल्कों में मैं गया हूँ। और पाकिस्तान को हमेशा ये कहता हूँ कि बहुत अंडरमाइंड और बहुत अंडर एस्टिमेटेड मुल्क है। और ख़ास तौर पे इसकी जो सबसे खूबसूरत जगह है वो कश्मीर है, अनडाउटेडली, कोई एग्जैजुरेशन नहीं। बट साहब हम यहाँ से आपके लिए हम सरदा ले रहे हैं ताकि बट साहब हम वाटरफॉल के नीचे वाटरमेलन का और बाकी बहुत मज़ा आएगा। वापस लैंड ऑफ फादर बड़ी प्यारी जगह से मज़ा आ जाए। Teardrops start to dry, even when the sun begins to shine again. Taking all the advice there is and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of love songs, life never turns out the way they do. I've been trying for so long, looking for someone who wants me to. I've heard every cliche there is and none of them make sense. I'm so tired of love songs, I'm sick and tired of love songs. I'm so tired of you. ग्लेशियर का बहता हुआ साफ शफाफ पानी, जिसके दोनों जानब आबाद छोटा सा खूबसूरत गांव छम। ऑलमोस्ट 10 साल के बाद दोबारा कश्मीर आया हूँ। और ये जो पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज़ हैं वो भी देखे हैं। दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में मैं गया हूँ। न्यूजीलैंड में 2 साल रहा हूँ, जिसकी बड़ी तारीफ़ करती है, दुनिया के टूरिस्टिक प्लेस है और टूरिस्टिक हेवन है। और पाकिस्तान और दुनिया के कई ममालिक देखने के बाद कश्मीर जैसी खूबसूरती और डाइवर्सिटी और वर्जिनिटी जो इस मुल्क में इस खत्ते में है वो आपको कहीं भी नज़र नहीं आएगी। इतना खूबसूरत है, टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखें, ब्यूटी देखें, ग्रीनरी देखें, पानी है, खूबसूरती इस पर एंडलेस ब्यूटी है और ये नेचुरलेस है, कोई इसका कंपैरिजन नहीं है दुनिया के किसी भी खिते के साथ। कश्मीर इज़ ट्रूली अ हेवन ऑन अर्थ। छम जो है, छम एक अल्लाह दुनिया का एक तोहफा है और ये मुजफ्फराबाद से 2.5 घंटे, मरी से
4.5 घंटे और इस्लामाबाद से 6 घंटे और लाहौर से 10-11 घंटे। अब आप देख ले, जन्नत आपका इंतजार कर रही है। आप आए तो अपनी आंखों से देखें इसको। खुदा ने क्या खूबसूरत चीज़ बनाई। This is one of the largest falls in Pakistan, if not the largest. बहुत ही खूबसूरत, यहाँ से इतनी लंबी फॉल आ रही है और इस वक्त हम ऑलमोस्ट यहाँ पे तकरीबन ये 3 बजे के करीब का वक्त है। जब हम नीचे गए थे तो वहाँ पे जो पानी इवेपोरेट हो रहा है उसकी वजह से एक रेनबो बनी हुई थी, वो बड़ा खूबसूरत ये था। आप 3.5-4 घंटे में मरी से यहाँ पे पहुँच सकते हैं। बहुत सीनिक रास्ता है, किसी भी टाइम आप आएँगे, सर्दी गर्मी का इशू नहीं है और बहुत ज़्यादा आप इंजॉय करेंगे। तो यहाँ पे मस्ट विज़िट प्लेस है। यहाँ पे शाम में आप आएँ और आप देखें कि एक जो बड़ी वाटरफॉल है वो कितनी खूबसूरत लगती है और वो कितना ज़्यादा आपको एक कुदरत के करीब करती है।